हेलो गाइस, आज मैं आप लोगों को कुछ बताने वाला हूँ। आप देख सकते हैं जैसे कि मेरी देसी की बकरियाँ हैं, इनको ठंड के कारण सर्दी जुकाम हो गया है, लूज मोशन भी कर रही है बहुत तगड़ा सा। ये आप देख सकते हैं लूज मोशन है और ये सर्दी जुकाम, नाक बह रहा है, कुछ खा नहीं रही है, खांस रही है, लूज मोशन भी कर रही हैं, खांस रही हैं, बहुत ज़्यादा दिक्कत है। इसके लिए मैं एक दवा तैयार कर रहा हूँ, वो भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। जैसे कि देख सकते हैं ये अदरक, लहसुन और सरसों का तेल है। ये तीनों हम पका रहे हैं अच्छे से आग पे। ये जब अच्छे से पक जाएगा तब हम इसको बकरियों को पिलाएंगे। ये दवा है सर्दी जुकाम से बचने के लिए, ठंड जो लगा है उससे बचाव के लिए। ये बहुत ही अच्छी दवा है जो अपना घर पे ही आप बना करके बकरियों को 5-5 ml या 3-3 ml दे सकते हैं, जिससे सर्दियाँ उनकी ठीक होगी। ठंड जो लगा है उससे आराम मिलेगा। ये देखें मैंने तेल पिलाया इन लोगों को और अल्हम्दुलिल्लाह अब खाने लग गए सब। बस यही है कि थोड़े टाइम लगे, लेकिन ये चारा खाने लगे। कुछ नहीं खा रहे थे एकदम, अब खाने लग गया है। अभी एक बैठी हुई है, बाकी की खा रहे हैं।